तो दोस्तों आज हम बात करेंगे एलर्जी कफ के बारे में, जिसको सूखी खांसी भी बोलते हैं और ड्राई कफ बोलते हैं, या जो गले में खराश बहुत ज़्यादा होती है और जब खांसी उठती है तो काफ़ी काफ़ी देर तक वो उठती ही रहती है और कभी कभी तो खांसते खांसते यूरिन तक भी निकल जाता है। तो हम आपको ये ड्राई कफ या एलर्जी कफ के लिए एक आयुर्वेदिक नुस्खा बताने जा रहे हैं जो इस प्रकार है। आपको लेना है 100 ग्राम उन्नाब, 100 ग्राम अलसी और 100 ग्राम लेना आपको लिसोड़ा और 30 ग्राम लेनी है आपको छोटी पीपली। ये सभी चीज आपको पंसारी के यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगी। सब चीज को लाकर सुखाकर एक इनका पाउडर बना लें और उसको किसी डिब्बे में भर के रख लें। उसमें से 1 चम्मच पाउडर सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ लें और 1 चम्मच पाउडर रात में सोते समय गर्म पानी के साथ खा लें। और आपको एक काम और करना है, 1 चुटकी सेंधा नमक और 1 चम्मच शहद, दोनों को एक साथ मिक्स करके उसको दोपहर में आपको चाटना है और उसके आधा घंटा बाद तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है। आप देखेंगे आपकी खांसी बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। ये ध्यान रहे, आपको किसी भी प्रकार की खटाई, इमली, चाट, अचार या किसी भी तरह की खटाई या ठंडी चीज, दही, मट्ठा, केला, संतरा वगैरह आपको नहीं लेना है।